अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अल्लाह ताला की रहमत करम और शुक्र के साथ आज हम मज़ेदार सी रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे जो सर्दी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। यहाँ पर मैंने जिंजर लिया है 1 पीस के करीब। यहाँ आप देख सकते हैं एक हमने लेमन लिया है और 1 टेबलस्पून मैंने शहद लिया है। और यहाँ पर आपने लेनी है हल्दी। अगर आपके पास साबुत हल्दी है तो वो 1 पीस आप वो ले लीजिएगा। 2 लहसुन के जवे हैं, 1 दालचीनी, थोड़ी सी सौंफ और लौंग। और सबसे पहले हम क्या करेंगे कि चूल्हे पे हम अदरक को चढ़ा देंगे। इसके जो स्किन है उसको हमने अच्छी तरह से जला देनी है, क्योंकि आज हम नज़ला, खांसी, ज़ुकाम और बुखार के लिए मज़ेदार सा कावा बनाएंगे जो आपके बच्चों को सर्दी से बचाएगा, बुखार से बचाएगा। इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आज का ये ज़बरदस्त मैजिकल कावा आपको कैसे लगा है। इसके लिए मैं 2 कप भरकर हम पैन में डालेंगे पानी और इसको इतना कुक करेंगे कि ये हाफ़ रह जाए। और यहाँ पर मैंने दालचीनी, लौंग और सौंफ शामिल की है। ये हमारे लिए गले और चेस्ट इन्फेक्शन को दूर करेगी। और दालचीनी हमारी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम के इन्फेक्शन को दूर करती है। और जो यहाँ पर लहसुन है वो भी गले के जो हमारे फंक्शन हैं उनको परफेक्ट बनाती है। हल्दी हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और हमारे ये बुखार के लिए भी बहुत ही मुफीद है। इसको ज़रूर आप इस्तेमाल कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज का ये मैजिकल कावा आपको कैसा लगा है। अदरक का हम ऊपर से छिलके को उतार देंगे और ये हम इंस्टेंट अदरक हमने इसको बनाया है और ये बहुत ही मज़ेदार इसका टेस्ट आएगा। इसको ज़रूर आप ट्राई करें। ये क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है और हमारे सांस का जो मसला रुक रुक कर आता है उसको दूर करता है और हमारे लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसी तरह आप इसको कावे को पकाएं और इसको बिल्कुल आपने हाफ़ डन कर देना है और मैक्सिमम आप इसको इतना पकाएं कि 2 कप रह जाए और आप इसको इंजॉय करें और उन बच्चों को भी दें जिनको सर्दी लग जाती है, सर्दी लगने का ख़तरा होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा कावा पक कर हाफ़ रह चुका है। अब हम इसको कप में निकालेंगे और जो 2 इंग्रेडिएंट्स हैं वो आपने बाद में ऐड करने हैं, उसको आपने डायरेक्ट ऐड नहीं करना। इसी तरह से आपने इसको दिन में 2 टाइम्स लें, एक सुबह के टाइम और एक रात को सोते वक्त। और आप देखिएगा कि आपको कितना इस कावे पीने से बुखार, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी में फ़ायदा होगा और आप दवाइयों से बचेंगे। अब मैंने इसमें क्या किया है, 3 ड्रॉप्स ऑफ मैंने इसमें लेमन के ऐड किए हैं और 1 टेबलस्पून भरकर हमने इसमें शहद का ऐड किया है। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसको ज़रूर ट्राई करें। खुश रहें, खुश रखिएगा, दुआ में याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।